आप डिकोडिंग वाडी के वीडियोस में साउंड इफेक्ट्स तो सुनते होंगे जिससे उनकी वीडियोस 10x एंगेजिंग होती है, और आपको भी अपने वीडियोस में ऐसे एंगेजिंग साउंड इफेक्ट्स यूज करना है, पर आपको पता नहीं है साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करें। साउंड इफेक्ट्स के लिए बहुत सी वेबसाइट्स होती है, पर कुछ पेड और किसी वेबसाइट में कॉपीराइट आने का खतरा होता है, पर ये वीडियो तो आपके लिए ही है। इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू गिव यू 100+ साउंड इफेक्ट्स फॉर फ्री। इससे तुम्हारी वीडियो इंटरेस्टिंग और एंगेजिंग होगी। पहले मैं तुम्हें कुछ वायरल एंड यूजफुल साउंड इफेक्ट्स का डेमो दे देता हूँ। अगर आपको इसको डाउनलोड करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगी, इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। साउंड इफेक्ट यूज करके मुझे कमेंट में बताना कि आपको कैसा लगा। बाय।